हमारी लैपटॉप की पिन है, 16 वायर आते हैं इसके अंदर, क्योंकि ख़राब हो गई थी हमारी, हमने न्यू मंगाई है ऑनलाइन। इसको हम खोल के चेक करते हैं एक बार, हमारा जो पार्सल है। देखो हम इसको एक बार ओपन कर रहे हैं यहाँ पे। BD2 कनेक्टर, ये हमारी बैटरी की पिन है, इसकी डायग्नोस्टिक की पिन है, ये पिन लगाएंगे हम इसके अंदर, ये अपना डायग्नोस्टिक इसके अंदर लगेगी पिन। इसको रेडी हुई पिन है इसके अंदर, जो हमने मंगाई थी, सेम प्रोडक्ट आया है। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।